पहली बार और खांसी, लेकिन अब नो प्रॉब्लम। पेरिडिको। जब मुझे खांसी आती है तो मैं भी पेरिडिको ही पीता हूँ। पेरिडिको आईवी अमेरिकन पत्तों से तैयार किया गया 100% नेचुरल प्रोडक्ट, जिसके कोई मुज़र असरात नहीं। हर उम्र के मर्दों खवातीन बच्चों के लिए यकसा मुफीद। शुगर के मरीज भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पेरिडिको का 1 चम्मच खांसी फिशो। तैमूर फार्मा रजिस्टर्ड सोल एजेंट 55, खान कॉलोनी, मेन स्ट्रीट, ओकारा, पाकिस्तान। ओकारा में हर अच्छे मेडिकल स्टोर पर दस्तयाब है। 030069684747।